इंडिया में कीरोप्रैक्टिस के लिए कोई लॉ नहीं है, देसी भाषा में मसाज। और लगता ही क्या है इसके लिए, एक स्टूडियो सेटअप, एडल्ट वेब सीरीज में काम करने वाली एक्ट्रेस और बोन क्रैकिंग साउंड। और गाइडलाइंस ना होने का पूरा फायदा उठाया जाता है, क्योंकि गाइडलाइंस तो सिर्फ सरकार के खिलाफ बोलने वालों का मुंह बंद करने के लिए होती हैं। और मेडिकल डिग्री चाहिए नहीं, तो चाहे इसको एंशिएंट टेक्निक का नाम दो या फिर मॉडर्न साइंस का नाम दो। ऐसा करने से भले ही इलाज हो ना हो, इनका धंधा चलता रहेगा। और कुछ नहीं हुआ तो सोशल मीडिया पे व्यूज तो है। और जो करवाते हैं उनको शायद ना पता हो, लेकिन एक छोटी सी गलती आपकी नर्व्स को डैमेज कर सकती है, आपको स्पाइनल इंजरी हो सकती है, और कभी कभी तो स्ट्रोक और लॉन्ग टर्म पेन या फ्रैक्चर तो बहुत आम बात है। और ऐसे ही आपने नोटिस किया होगा, फिश स्पा बहुत फेमस हो रहे थे और बाद में उनके भी रिजल्ट कुछ खास अच्छे नहीं निकले।